A snoring sound is coming from the graveyard in Tiri village, Arunachal Pradesh, India. Turban under Leparada. Team Insight East reached the spot to investigate. According to the Goan Bura, the sound was first heard in 2001, and after 2 decades, it has been heard again on July 2024. ये आवाज़ तो मेरा ख्याल से 13-14 तक भी सुनाई दिया था। 13-14 ये 2000 का 13-14 में ना, तो उसको हम बता दिया बस्ती लोग को, लेकिन उन लोग विश्वास ही नहीं हुआ था। अभी जस्ट काल से परसों से ये आवाज़ सुनाई तो सब विश्वास हो गया, उसका आवाज़ भी सब सुन लिया तो ना। और ये तो बोलने में ये तो ऐसे गद्दा नहीं है, यहाँ में दफना गया, ये तो बारियल होल है। और ये तो गद्दा पहले छोटा था, अभी आप लोग खुद देख रहे हैं बड़ा हो गया तो ना। और यहाँ में तो पानी जमा होता नहीं है, और ये आवाज़ तो ऐसे कंटिन्यू नहीं होता है। काल भी 2 बजे आवाज़ आया तो फिर बंद हो गया, फिर सुबह निकला टाइम में उसका आवाज़ निकलता, बाद में फिर कब ये आवाज़ नहीं आएगा पता। आज तो आप लोग आ गया, लक्की हो गया, आवाज़ सुनाई दिया तो ना। सुनने को है कि यहाँ पे पहले गांव भी था, कौन सी गांव था जहाँ? ये में बोलने में ये कालम एरिया है ना। After this video is uploaded by the Team Insight, the video got massively viral on every social media, but until now, no one has any idea what it was. तो हम लोग भी सुना है पोर फादर लोग का मोर के उन लोग का आत्मा भी हो सकता है तो ना। यहाँ में पहले तो कम से कम युद्ध लड़ाई सब हुई, तीर का वजह से दाव से ये सब था। बोलने में ये जगह थी कि नहीं, ऐसा कुछ घटना बहुत हुआ है। ये जो उन लोग दुश्मन से लड़ाई करके ना तीर सिर से मार के सब मुरादी उन लोग जो सीखता है वही जीतता था, और जो हारता है उसका सब छीन लेता था।